सरकार ने हमारे लिए इतनी बढ़िया सुविधा दे रखी है। आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं किस तरीके की वहाँ पर लापरवाही की है इस भाई ने। देखो किस तरीके से जो स्टूडेंट है ये वहाँ पर ट्रेन की सीटें वगैरह देखो किस तरीके से फाड़ने लगे और देखो कितनी बदतमीजी करने लगे वहाँ पर, मतलब सामान तोड़ रहे हैं, फोड़ रहे, कर रहे हैं। भाई इतना बढ़िया सुविधा दी है उनको, भाई अच्छे से यूज करो। आपको पता नहीं इस जो है आप ये हरकत कर रहे हो इससे आपको है ना गिरफ्तार भी किया जा सकता है। आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर किस तरीके से मतलब की हरकत करे। भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।